हाँ जी, क्या हाल चाल है। आ गई है दिवाली, इस बार पहले एप्पल वॉच है हमारे पास यहाँ पे, एप्पल सीरीज वॉच 4। बहुत सारी अनबॉक्सिंग ऑलरेडी है इंग्लिश में, बट हिंदी में हमारे चैनल पे आप देख रहे हो एप्पल वॉच की अनबॉक्सिंग सबसे पहले, रिव्यू और अनबॉक्सिंग। और सबने यहाँ पे जो अनबॉक्सिंग की है वो की है गोल्ड कलर में। एक या दो वीडियो है जिन्होंने की है स्पेस ग्रे में। मैं यहाँ पे जो एप्पल वॉच लेके आया वो है स्पेस ग्रे कलर की। तो फटाफट से करते हैं अनबॉक्सिंग और उसके बाद मिलता हूँ आपसे। अब करते हैं अनबॉक्स एप्पल वॉच को। 44 mm वाली है, यहाँ पे सेलुलर मॉडल है, जीपीएस प्लस सेलुलर। अब इसको खोलते हैं। यहाँ पे वही पीछे से नॉच को हिला दो। ये सबसे फेवरेट चीज़ है मेरी, आप सबको पता ही है, हर वीडियो में मैं बोलता हूँ अनबॉक्सिंग वाली में। तो ये हमने निकाल दिया और इस बार नया डिज़ाइन है यहाँ पे, हर बार ऐसा नहीं होता है। तो अब इसको बस यहाँ से पील ऑफ करना है कुछ ऐसे, और ये हमारा खुल गया पूरा का पूरा बॉक्स। इस बार ये पूरा का पूरा नया डिज़ाइन है, वरना ऐसा नहीं होता है। पिछले साल जब पहली वीडियो बनाई थी तो बॉक्स ऐसा नहीं था बिल्कुल भी। तो अभी इसको रख देते हैं साइड में। नीचे क्या है, ओके, तो इस बार जो बैंड है वो इन्होंने अलग से दिया है केस में, और यहाँ पे है, इसके अंदर होगी हमारी वॉच। यहाँ पे है बैंड जिसको हम लगाएंगे इसके ऊपर। तो ये सबको साइड रख देते हैं और बॉक्स को खोलते हैं। भैया तुम जाओ पीछे। ये है हमारा बैंड, बैंड को यहाँ पे रख देते हैं और अब खोलते हैं बॉक्स को। ये मुझे पसंद आया जो ऊपर इन्होंने वॉच फेस बनाया हुआ है। तो बॉक्स को खोलते हैं, टड़ा, ये है हमारे पास यहाँ पे वॉच। इस बार जो वॉच है इसको अलग से डाला हुआ है इस केस के अंदर। अब निकालते हैं इसको बाहर इस केस से। ये अल्कंटारा का केस है यार, जैसा महंगी गाड़ियों में होता है। पहली बार हुआ है कि एक ऐसा सा केस दिया, वरना ये बैंड के साथ कनेक्टेड ही होता है। और यहाँ पे लिखा हुआ है पीछे 44 mm। और ये है हमारी यहाँ पे वॉच। इसको रख देते हैं अभी नीचे और बाद में करेंगे बूट। इससे पहले देख लेते हैं बॉक्स में क्या क्या है। बॉक्स की अगर बात करूँ तो ऊपर लिखा हुआ है डिजाइन बाय एप्पल इन कैलिफोर्निया। इसको निकालते हैं। इसके अंदर वही आपके पैम्पलेट्स वगैरह होंगे, और यहाँ से अगर निकालेंगे तो आप देख सकते हो वही ब्राउचर्स वगैरह जिनको कोई पढ़ता नहीं है। तो इसको साइड पे रख देते हैं। और नीचे आपका चार्जर है, ये वही सेम चार्जर है जो आपको मिलता है एप्पल सीरीज 3 में। तो अगर आपका पुराना चार्जर है उसके साथ भी आप चार्ज कर सकते हो, वही आपका नॉर्मल सा एप्पल वाला चार्जर। तो बेसिक सा स्टफ है यहाँ पे। अब इसको रखते हैं साइड पे और ऑन करते हैं अपनी वॉच को। अब करते हैं वॉच को ऑन और देखते हैं एप्पल का लोगो। दबाया हुआ ऑन वाले बटन को और आ गया है यहाँ पे हमारा एप्पल का लोगो। एप्पल वॉच हो गई ऑन। अपने मैं फोन को इसके पास लेके गया और यहाँ पे आ गया है सेटअप पूरा का पूरा। कंटिन्यू मैं इस पे करूंगा क्लिक, और अब यहाँ पे बस आपको स्कैन करना है। आप देख रहे हो यहाँ पे इसके बीच में आपको वॉच का फेस करना है कुछ इस तरीके से जैसे आप देख रहे हो। और यहाँ पे वॉच हो गई है हमारी कनेक्ट हमारे फोन के साथ। बस अब इसको करता हूँ मैं सेटअप जल्दी से और फिर मिलते हैं आपसे। सेटअप के टाइम से आपसे पूछेगा कौन से हाथ में पहनना है, मैं लेफ्ट में पहनूंगा, लेफ्ट कर दिया। और बस उसके बाद एग्री करना है और हो गया डन। सेटअप हो गया है पूरा का पूरा। तो एप्पल वॉच हो गई है सेटअप और ऐसा सा कुछ इंटरफेस देखने को मिलता है। काफी सारी कॉम्प्लिकेशंस हैं यहाँ पे, इसको मैं बाद में पूरा का पूरा अपने हिसाब से करूंगा। बट काफ़ी सही यहाँ पे अभी इंटरफेस वगैरह मुझे दिख रहा है एप्पल वॉच का। अब इसमें कनेक्ट करते हैं बैंड को और उसके बाद आपको बताता हूँ इसका रिव्यू कि कैसी लगी मुझे ये वाली वॉच और आपको लेनी चाहिए या नहीं। तो यहाँ पे हमारे पास इसका बैंड। अब इसको निकालते हैं बाहर और देखते हैं किस साइड से निकलेगा ये भी देखना पड़ेगा। तो इस साइड से इसको खोलेंगे और बैंड को निकालते हैं बाहर और इसको करते हैं कनेक्ट। तो वही एप्पल वॉच बताया हुआ है किस तरीके से कनेक्ट होगा। स्मॉल और लार्ज दोनों दिए हुए हैं, जो भी आपका रिस्ट साइज है उसको आप कनेक्ट कर सकते हो। तो मेरा तो स्मॉल ही होगा ऑब्वियसली। तो इसको निकाल देते हैं और छोटे वाला निकालते हैं यहाँ से बैंड, और इसको आप कर देते हैं बंद और रखते हैं साइड में। और अब कनेक्ट करते हैं। अब बैंड्स को लगाते हैं इसके अंदर। तो बैंड्स के लिए यहाँ पे नीचे दो बटन होते हैं दोनों साइड पे, इसको दबा के अंदर को स्लाइड इन कर देना। एक बार मैं लगा लूँ उसके बाद मिलता हूँ। तो हमारी जो वॉच है इसके साथ कनेक्ट कर दी है बैंड को। अब करता हूँ इसके रिव्यू की बात और क्या क्या यहाँ पे चेंजेस हैं। अब अगर चेंज की मैं बात करूँ तो सबसे पहला जो चेंज होगा वो दिखेगा आपको बैक में। अब जो आपका पीछे पूरा का पूरा ये मटेरियल है, ये है ब्लैक सेरेमिक और सफायर से बना हुआ। इसकी वजह से जो आपकी कनेक्टिविटी है आपकी वॉच की वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि अब जो सिग्नल्स है आगे और पीछे दोनों जगह से बेटर तरीके से ले सकती है ये वाली वॉच। और जो कनेक्टिविटी आपको मिलेगी वो मिलेगी बहुत ही कमाल की इस वॉच के अंदर। अब अगर चेंज की बात कर ही रहा हूं तो अगर मैं बात करूं स्क्रीन की, तो जो पहले साइज हमें मिलता था 42 mm वाला, अब वो हो गया 44। साइज ऑलमोस्ट वॉच का उतना ही है, थोड़ा सा बड़ा होगा पर वो पता चलता नहीं है। और जो स्क्रीन है वो बहुत ही कमाल की लगती है। ऑल्दो ये जो स्क्रीन है इसको बोलते एज टू एज है, बट एज टू एज नहीं है। काफी सारे बेजल्स हैं साइड पे, बट वो आपको पता नहीं चलेंगे जिस हिसाब से इन्होंने ये जो सर्कुलर से यहाँ पे डिजाइन दिया हुआ है उसकी वजह से जो स्क्रीन है वो ऐसा लगता है पूरी एज टू एज ही है। और काफी बड़ा डिस्प्ले है और काफी सारे यहाँ पे आपको कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिल जाएंगे। सीरीज 3 के अंदर ये नहीं था। इसको आप पूरा का पूरा कस्टमाइज कर सकते हो अपने हिसाब से। अब अगर मैं साइड पे बात करूं तो आप देख सकते हो जो माइक है वो आ गया यहाँ पे। कैपेसिटिव टच हो गया ये वाला बटन, फिजिकल बटन नहीं है। पहले फिजिकल बटन था, कैपेसिटिव टच है जैसा हमें मिलता है आईफोन 7 वगैरह के अंदर। और यहाँ पे जो पूरा रेड कलर का होता था वो चले गया है। अब यहाँ पे एक छोटा सा बार रह गया इसके आसपास। और माइक इस साइड पे आ जाने से जो आपकी वॉइस क्वालिटी है वो बहुत ही ज्यादा इंक्रीज हो जाएगी इस नई वाली वॉच में। अगर आप लेफ्ट साइड पे देखोगे तो आप देख सकते हो कितने
इतने बड़े स्पीकर्स हमें इसमें मिलते हैं और एप्पल का क्लेम है कि पिछली वाली जो वॉच थी उससे 50% ज्यादा तेज आवाज है इसकी, लाउडर है 50% पहले वाली वॉच सीरीज 3 से। कैसी लगी आपको अनबॉक्सिंग ये वाली, प्लीज मुझे बताना। और अब अगर मैं रिव्यू की बात कर ही रहा हूँ तो अगर मैं बात करूँ जो पहले दो साइजेस आते थे 38 और 42, अब वो दोनों चेंज हो गया, 38 हो गया 40 और जो 42 था वो हो गया 44। बहुत मजा आया ये वाली वॉच को अनबॉक्स करके, अभी मैंने पहन ली है और जो Xiaomi का Mi Fit बैंड था उसको रख दिया है साइड में, अब जगह ले ली है उसकी एप्पल वॉच ने। मुझे ऑनेस्टली बहुत ही कमाल का डिजाइन लग रहा है इस वाली वॉच का, बहुत ही रेवोल्यूशनरी डिजाइन है। पहली बार एप्पल की जो वॉचेस जब से आई हैं उसके बाद जो डिजाइन चेंज हुआ है सबसे बड़ा वो इसमें है। S4 चिप यहाँ पे मिलती है तो ज्यादा पावरफुल है। बैटरी लाइफ आपको अभी भी उतनी ही मिल रही है जितनी आपको मिलती थी सीरीज 3 में, जो कि अपने आप में बहुत ही अच्छी बैटरी लाइफ है, पूरा दिन आराम से निकाल जाती है। प्रोसेसिंग बहुत ज्यादा तेज है, स्क्रीन बहुत ही कमाल का है, आप देख ही चुके हो रिव्यू के अंदर। जो प्राइस है यार वो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ जीपीएस की तो उसका प्राइस स्टार्ट होता है 399 से, अगर आप 44 लेते हो तो वो हो जाएगा 429। और उसी जगह पे अगर मैं बात करूँ जीपीएस प्लस सेलुलर की तो 499 है 40mm वाली का, और 44 का प्राइस है $529। और उसके बाद थोड़ा सा टैक्स लगेगा तो 570 के आसपास आ जाती है, जितने की मुझे पड़ी है ये वाली। स्पेस ग्रे कलर में यूज़ कर रहा हूँ, स्पेस ग्रे में अभी तक 1 या 2 अनबॉक्सिंग ही हैं, तो क्योंकि मुझे स्पेस ग्रे ही पसंद है, मुझे गोल्डन कलर जो है वो थोड़ा गर्ली सा लगता है इसलिए मैं कभी लेता नहीं हूँ, मेरा फेवरेट हमेशा ब्लैक ही होता है। और अगर मैं बात करूँ इसके डिस्प्ले की तो डिस्प्ले बहुत ही मज़ेदार है यार, इसका देखने में बहुत ही अच्छी है वॉच और पहले से काफ़ी बड़ी स्क्रीन है। 2 mm का ही अगर आप कहोगे कि यार 2 mm का फ़र्क है, 2 mm का तो है, बट जो इन्होंने स्क्रीन इस बार बनाई है वो बहुत ही कमाल की है, पूरा एज टू एज डिस्प्ले जैसा हमें आईफोन्स के अंदर मिलता है वैसा सा कुछ यहाँ पे है। OLED स्क्रीन आपको मिलती है, माइक इस बार इस साइड पे आ गया है, कैपेसिटिव टच डाला है। स्पीकर्स में आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि 50% लाउडर है पहले वाली एप्पल वॉच सीरीज 3 से। मुझे ऑनेस्टली अभी अगर मैं फर्स्ट इंप्रेशन या रिव्यू की बात करूँ तो मैं आपसे कहूँगा कि अगर आप सोच रहे हो एप्पल वॉच लेने का तो बिल्कुल ले लो। इंडिया में आई गेस 2019 की स्टार्टिंग में या फेब मार्च तक आ ही जाएगी, क्योंकि सीरीज 3 भी उसी टाइम में लॉन्च हुई थी। और अगर आप मेरे से पूछोगे कि क्या प्राइस होगा इंडिया में, तो आई गेस इंडिया में इसका प्राइस होगा 40 से 50 हज़ार के बीच में। और ये था यार मेरा एक छोटा सा रिव्यू इस वॉच के बारे में। डिटेल रिव्यू मैं तब लेके आऊंगा अगर आप लोग मुझे कमेंट्स में बताओगे आपको चाहिए या नहीं। अगर डिटेल रिव्यू की डिमांड आएगी तो नेक्स्ट वीक तक मैं आपके लिए लेके आऊंगा डिटेल रिव्यू एप्पल वॉच 4 का। और प्लीज मुझे कमेंट्स में बताओ कैसी लगी आपको ये वाली वीडियो। बहुत ज्यादा मेहनत गई है और बहुत ज्यादा भागा दौड़ी हुई है इस वॉच को लेके आने में। जो लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम पे देखा लाइव में उनको पता ही है क्या क्या हो रहा था वहां पे। तो अब प्लीज मुझे बताओ कैसी लगी आपको ये वाली वीडियो कमेंट्स में। और अगर ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करो, शेयर करो। सबसे पहली अनबॉक्सिंग है यार हिंदी के अंदर, प्लीज शेयर करना तो बनता है यार, शेयर कर दो इस वीडियो को, सबसे पहली अनबॉक्सिंग है। और अगर सब्सक्राइब नहीं किया हैप्पी हॉर्स लगा तो जल्दी से करो सब्सक्राइब। अब मिलूंगा आपसे नई वीडियो में आईफोन XS मैक्स की अनबॉक्सिंग लेके, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।